ये है Realme T1 Pro 5G। इसमें 6.7 इंच फुल HD प्लस कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले एंड 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 950 निट्स ब्राइटनेस एंड HDR सपोर्ट है। स्टेरियो स्पीकर्स है और इसमें 50 मेगापिक्सल का सोनी लाइट 600 मेन कैमरा और 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंड 16 मेगापिक्सल सेल्फी सिंपल एंड स्वीट पिक्चर देता है। स्नैपड्रैगन 6 Gen 1 प्रोसेसर आता है, 4nm का चिपसेट है एंड 3D VC कूलिंग सिस्टम मिलता है। एंड्रॉयड 14 मिलता है और 5000 mAh बैटरी है और 45 वॉट्स चार्जर के साथ।